दोस्तों को खुशामदीद कहता हूँ। फ्रेंड्स, आज के इस एपिसोड में मैं कवर करना चाहूँगा उन चीज़ों को जो कि बर्ड्स के लिए बहुत इम्पोर्टेंट होती है। जिस तरह से हम उनकी फ़ूड का ख्याल रखते हैं और उनकी बाकी हेल्थ का हमें केयर रखनी होती है, ठीक उसी तरीके से उनका जो ब्रीडिंग का सीज़न जब आए तो उनके लिए नेस्टिंग मटेरियल भी बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि नेस्टिंग मटेरियल के बगैर जो है आपके बर्ड्स जो है ना ब्रीड नहीं करेंगे। तो आज के इस एपिसोड को ख़ास तौर पर मैं कवर करना चाहूँगा कनेरी के मुतल्लिक। जो कनेरी बर्ड हम रखते हैं वो दोस्त जो कनेरी बर्ड रखने का शौक़ रखते हैं और उनको अगर पता ना हो या उनको पता हो बाकी चीज़ों के बारे में तो, लेकिन अगर नेस्टिंग मटेरियल के बारे में उनको कुछ मालूमात ना हो, तो आज के इस एपिसोड में मैं नेस्टिंग मटेरियल के बारे में बताना चाहूँगा। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं। दोस्तों ये मेरे पास है, ये देख रहे हैं आप लोग, इसे हम सूतली भी कहते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये वही है जिससे ये आटे वगैरह की बोरी जो बनाई जाती हैं ऊनी जाती हैं। ये काफ़ी दुकानों में आपको मिल जाएंगी, ठीक है दोस्तों। तो ये है सूतली, ठीक है, इस तरीके से। तो हमने क्या करना है कनेरी के लिए, ये मैं काट रहा हूँ अभी क्योंकि सीज़न आ रहा है ब्रीडिंग का, तो मैंने सोचा आप दोस्तों के साथ भी शेयर करता चलूँ मैं। तो दोस्तों आपने क्या करना है, इनको कि कैंची की मदद से आपने यूँ उसके 2-2 इंच के आपने टुकड़े करने हैं इसके, ठीक है दोस्तों। ये इतने, ये आपने शुरू में यूँ करते जाना है। क्योंकि इससे बड़े अगर आप करेंगे तो वो भी जो ना कनेरी नहीं उठाएगी, और अगर छोटे करेंगे तो वो भी ज़ाया चले जाएंगे आपके। तो बस इतने से हों, ये देख रहे हैं आप, ये है। ये आपको किसी भी दुकान से मिल जाएंगे, ये सस्ते होते हैं, इतने ज़्यादा नहीं है नेस्टिंग मटेरियल ये। क्योंकि आप बस जब बाज़ार से मंगाएंगे ऑनलाइन कहीं से आप वो करते हैं तो काफ़ी एक्सपेंसिव भी पड़ेंगे आपको, और ऑनलाइन चीज़ें फिर आपको बताएं कि टाइम भी लग जाता है। तो ये आप खुद ही बना सकते हैं। 20 से 30 रुपए की आप ये मंगवा लें, काफ़ी रहती है ये मैंने इतनी की मंगवा ली है। ये सारी की सारी जो है ये जो सारी है ये तकरीबन ये 20-30 रुपए की है। ये दोस्तों कुछ यूँ इस तरह से काटना है। अच्छा, इसको फिर इस तरह से नहीं उठाएंगे डायरेक्ट, वो इसको आगे किस तरह करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा इसका, क्योंकि ऐसे अगर आप रखेंगे तो इस तरह से भी वो कनेरी इसको नहीं उठाएगी। ये दोस्तों आपने लाजमी रखना है। अगर आप कनेरी रखी हुई है आपने, अगर आप सोच रहे हैं कि वो ब्रीडिंग करेंगे तो ऐसे उनका जो नेस्ट है वो तो आपको बाज़ार से मिल जाएगा। वो भी मैं आप दोस्तों के साथ दिखा लेता हूँ कि वो किस तरीके का होता है। उसमें पहले से डली होती हैं कुछ इस तरह की सूतलियाँ वगैरह, लेकिन फिर भी आपको चाहिए होती हैं बाकी नेस्ट बनाने के लिए। आपने खुद उसके दोस्तों ख्याल करना है कि नेस्ट में ये खुद नहीं रखनी है। ये उन दोस्तों को बता रहा हूँ जो बिगनर हैं इनमें अभी तक, जो पहले उन्होंने कनेरी का शौक़ नहीं किया है, तो उनके लिए। जो बाकी सीनियर दोस्त हैं वो तो माशाल्लाह बेहतर, अच्छे तरीके से, मुझसे भी ज़्यादा बेहतर जानते हैं। मेरे पास 6-7 जोड़े दोस्तों पेयर्स मैंने रखे हुए 6-7, तो इसलिए मैं सारे काट लूँगा ये। ये कनेरी का नेस्टिंग मटेरियल दोस्तों। इसके अलावा बाकी तिनके वगैरह आप रखेंगे वो नहीं उठाते हैं वो।
ये फ्रेंड्स, ये उनका घोंसला है, ये आपको बाजार से मिल जाएगा। ये भी ना महंगा नहीं, 50 रुपये तक, 50-60 रुपये का मिल जाएगा। लेकिन थोड़ा इसके दो होते हैं, एक छोटा सा होता है, एक ये बड़ा है। तो ये थोड़ा सा बड़े साइज़ का, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसके अंदर ये रखना नहीं है आपने, ये सिर्फ आपने पिंजरे के अंदर उनको रख लेना है, वो खुद ही उठा लेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। ये लेना है आपने एक। अच्छा, अब मैं आपको बताऊँ किस तरह से करना है आपने, किस तरह से। ये देख रहे हैं आप, ये तो इसके अंदर 3-4 सिरे हैं, यूँ थोड़ा खोल कर इसे आप खोलें, यूँ इस तरीके से, ठीक। ये देखिए, ये इस तरीके से कुछ यूँ करना है आपने। और दोस्तों मैं कोशिश कर रहा हूँ ताकि आप दोस्तों की हेल्प हो सके, रहनुमाई हो सके। जब हमने शौक शुरू किया तो हमें बताने वाला कोई नहीं था कैसे किस तरह से करना है, तो काफ़ी अर्से यूँ ही रखे रहे थे और ब्रीड कर भी नहीं रहे थे परिंदे। तो तब किसी सीनियर से मैंने पता किया तो उन्होंने ये यूँ बताए थे, इसलिए सोचा आप दोस्तों के साथ शेयर करता चलूँ। ये ठीक है दोस्तों, यूँ करना है। ज़्यादा इसके जो बाकी रेशे हैं ना, ये आपने नहीं खोलने, ठीक है। ये आपने मज़ीद नहीं खोलने, बस यूँ दो यूँ करके जो इसके अंदर से सिरे हैं ये आपने यूँ ओपन करने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये कनेरी का नेस्टिंग मटेरियल है सर। अब इस तरह दोस्तों ये सारे खोल के एक साथ इकट्ठे कर लें और कनेरी के केज में आप रख लें और वो खुद ही उठा लेंगे। मैं आपसे शेयर करता चलूँगा वो भी वीडियो, जब वो कनेरीज को एक एक तिनके इसको उठाती जाएगी नेस्टिंग मटेरियल को, तो वो भी मैं आप दोस्तों के साथ शेयर कर लूँगा। ठीक है दोस्तों।